हेलो एवरीवन, पी के हेल्थ टिप्स यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, इस समय सर्दी का मौसम आ गया है, जिससे बहुत सारे लोग खांसी के चपेट में आ जाते हैं। उन्हें सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी सर्दी में अक्सर करके पकड़ लेती है। इसको देखते हुए हमने यह वीडियो बनाया है, जिसमें सूखी खांसी एस्कोरिल डी प्लस और कफ वाली खांसी एस्कोरिल प्लस, इन दोनों को आज हम रिव्यू करेंगे। इनके बारे में पूरी हिंदी में जानकारी देंगे, जिससे आपको खांसी में ठीक करने में मदद मिलेगी। चलिए देखते हैं एक एक करके। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे एस्कोरिल प्लस एक्सपेक्टोरेंट। अब हम इसके पहले फार्मूले की बात करते हैं। टर्बुटालिन सल्फेट, ब्रोहेक्साजाइन हाइड्रोक्लोराइड, गायनोफिनिन एंड मेथाल एक्सपेक्टोरेंट, ये इसका फार्मूला होता है। इन सबको मिक्स करके एस्कोरिल प्लस सिरप बनाती है। ये 120 ml का सिरप होता है। यहाँ पे आप इसको कंपोजिशन देख सकते हैं। टर्बुटालिन सल्फेट 1.2 mg, ब्रोहेक्साजाइन 2 mg, गायनोफिनिन 50 mg और मेथाल को 0.5 mg कंटेन किया गया है 5 ml में। इसके जो डोज होते हैं वो एडल्ट में 10 ml सुबह दोपहर शाम होते हैं। इसके अलग अलग डोज बच्चों में अलग अलग और एडल्ट में अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन एडल्ट का जो डोज है वो 10 ml सुबह दोपहर शाम। जिन व्यक्तियों में बलगम वाली खांसी आती है, कफ बनते हैं, खांसने पे कफ निकलते हैं, उन व्यक्तियों के लिए एस्कोरिल प्लस सिरप बहुत ही अच्छा और कारगर सिद्ध हुआ है, जिससे कि उनकी खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है और यह कफ को निकालने में बहुत तेज़ी से काम करता है। टर्बुटालिन जो कफ होता है उसके पकड़ को ढीला कर देता है, जिससे खांसने पर आपका जो कफ है वो मुख में आ जाने से आप उसे बाहर निकाल सकते हैं और आपकी खांसी बहुत जल्द ठीक हो जाती है इस सिरप से। ये बहुत पेटेंट सिरप है। इसकी जो कंपनी है वो ग्लेनमार्क बनाती है, एक पेटेंट कंपनी है जो कि बहुत सारे दवाओं का मैन्युफैक्चरिंग करती है। अब हम इसके MRP के बारे में बात कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ये थोड़ा कॉस्टली है, 119 रुपये का ये सिरप है। और आप किसी भी मेडिकल स्टोर पर एस्कोरिल प्लस के नाम से यह सिरप खरीद सकते हैं। इसकी जो एक्सपायरी है डेट 2020 दिसंबर 2020 में से बनाया गया है और नवंबर 2022 में इसकी एक्सपायरी है। इसे लेते वक्त आप ज़रूर चेक कर लें। फ्रेंड्स, अब इसके और कुछ विशेषताएं बता देते हैं। एस्कोरिल प्लस किसी को भी यदि खांसी की बहुत लंबे से समय से प्रॉब्लम हो रही है, कफ वाली खांसी, उन्हें आप इसका यूज करके उनके खांसी को जड़ से ठीक किया जा सकता है। ये हनी रोज़ फ्लेवर में है, इसे कड़वा भी नहीं है, ये हनी जैसा शहद टाइप होता है। इसकी जो स्वाद होती है वो आदमी आराम से पी सकता है, ज़्यादा कड़वाहट नहीं है। इसके यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें कैप होती है, इसमें जो डोज होते हैं वो बताए हुए होते हैं। स्क्रीन पे देख सकते हैं 2.5 ml, 5 ml और 10 ml। तो जो एडल्ट के लिए है वो 10 ml TDS होता है, यानी दो सुबह दोपहर शाम। फ्रेंड्स, हमें उम्मीद होगा कि आप एस्कोरिल प्लस के बारे में पूरी जानकारी समझ चुके होंगे। चलिए हम अब देखते हैं एस्कोरिल डी प्लस के बारे में। यह है स्क्रीन पे एस्कोरिल डी प्लस फॉर ड्राई कफ। आप देखकर ही समझ सकते हैं कि ये जिन व्यक्तियों में सूखी खांसी की प्रॉब्लम होती है, अर्थात खांसी आती है लेकिन उसके साथ कोई भी बलगम या कोई पदार्थ अंदर से नहीं निकलता है, ओनली सूखी खांसी होती है, गला सूख जाता है, गला फटने लगती है, खांसी आने से सीने में दर्द होने लगता है, उन व्यक्तियों के लिए एस्कोरिल डी प्लस सिरप बनाया गया है। इसका यूज करके अपने खांसी को, सूखी खांसी को जड़ से ठीक किया जा सकता है। चलिए हम इसके बारे में और विशेषताएं बताते हैं। इसमें जो फार्मूला वो डेक्स्ट्रामेथोफोर्फिन हाइड्रोक्लोराइड और फिनोफिनिन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरोफिनामाइन मिल्टेट सिरप, अर्थात इसमें 3 फार्मूलों को मिक्स करके एस्कोरिल डी प्लस सिरप बनाया गया है। आप देख सकते हैं 100 ml का सिरप है। इसके कंपोजिशन के बारे में 5 ml ईच कंटेन जो है वो डेक्स्ट्रामेथोफोर्फिन 10 mg, फिनोफिनिन 5 mg और क्लोरोफिनामाइन 2 mg, इन तीनों को मिक्स किया गया है और ये 5 ml में कंटेन किया गया है। इसकी जो एडल्ट डोज है वो आपको 10 ml TDS में पी सकते हैं, सुबह दोपहर शाम 10 ml। इसके पीने के बाद आप पानी थोड़ा रुक कर पिए तो बेहतर रिजल्ट देता है। एंटी एलर्जिक हो या फिर ड्राई कफ हो या किसी की एलर्जी की वजह से भी या ठंडी की एलर्जी की वजह से या कुछ धुएं की वजह से भी सूखी खांसी पकड़ लेती है, उसमें भी ये कारगर सिद्ध हुआ है। ये भी ग्लेनमार्क कंपनी ही बनाती है। ये जो दोनों सिरप होते हैं एक ही कंपनी बनाती है। यहाँ पे अब इसके MRP के बारे में बात कर ले। ये 118 रुपये को आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल सकते हैं। इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो दिसंबर 2020 में है और इसकी एक्सपायरी नवंबर 2022 में है। जिन व्यक्तियों में हम बता दें दोस्तों, लंबे समय से सूखी खांसी आ रही है,
उसे या इस्तेमाल करके एस्कोरिल डी प्लस को अपने खांसी को जड़ से ठीक कर सकते हैं। इसका डोज अलग अलग हो सकता है, लेकिन एडल्ट के लिए 10 ml TDS ही होता है। दोस्त बता दें, यदि कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ये 100 ml की सिरप होती है, इसमें भी एक कैप होता है, सेम कैप होती है 2.5 ml, 5 ml और 10 ml। सेम चीज़ होती है जो एस्कोरिल प्लस में होती है कैप, ऐसे सेम ही एस्कोरिल डी प्लस में भी सेम देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, एक विशेषता इसमें यह है कि जिन व्यक्तियों में शुगर की प्रॉब्लम होती है उन्हें खांसी के लिए बहुत सारे सामना, हर कोई सिरप जो है वो शुगर फ्री नहीं होता मार्केट में, लेकिन एस्कोरिल डी प्लस वो शुगर फ्री है। अर्थात जिन व्यक्तियों में शुगर की प्रॉब्लम होती है और उन्हें खांसी आ रही है तो इस सिरप का इस्तेमाल वो कर सकते हैं बेहिचक। इसका शुगर लेवल नहीं बढ़ाता है ये, क्योंकि ये खुद शुगर फ्री होता है। हमें उम्मीद होगा फ्रेंड्स कि आपको एस्कोरिल डी प्लस सिरप के बारे में पूरी समझ आ गई होगी। फ्रेंड्स, यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और भी लोगों को बारे में इसकी जानकारी हो सके और उनका लाभ ले सकें। थैंक यू, धन्यवाद।